वो बैठ जा। ये पहले को देखो। हावड़ा का दर्शक चलिए पेश फ्रेंड्स अभी फाइनली अपना निकल चुकी है और गाड़ी अच्छी पकड़ी पकड़ चुकी है। मैं देखता हूँ आपको कैसे मैं निकल सकता हूँ। मैं इधर साइड में जो देख रहा हूँ वो देखा उस चीज़ से सोच रहा हूँ आपको दिखाने के लिए दिखाता हूँ कि कैसे मैं दिखाऊँ। चलिए नहीं दिख रहा ना, मैं बैक कैमरा से आपको ये वीडियो रिकॉर्ड करते हुए कुछ इस प्रकार का दृश्य और ये पेन चलते हुए हम मुंबई की तरफ चलेंगे, टूर करेंगे। बस वीडियो इसका बहुत जल्दी अपलोड कर दूँगा चैनल पर। तो गाइस अभी हम पहुँचे हैं ये टाटा नगर जंक्शन। टाटा नगर जंक्शन के कुछ ये यहाँ पे बाहर कर
अभी आगे बड़ा नहीं जाओ साइकिल साइकिल ऊपर भी अच्छा नहीं जाओ और रख दें। चलिए नेक्स्ट जगह देखेंगे डिपार्चर। और ये आपका कुछ बाहर का लुक 9 के बाहर का इंटरफेस देखते चलिए। तब तक के लिए आगे नहीं वीडियो देखते देखते नेक्स्ट स्टेशन को हम कवर करेंगे जो आने को है चक्रधार। और यह है इसका लोको पायलट ट्रेन का क्योंकि ये लॉबी है। चलिए देखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि देखिए हम पहुंच गए हैं नागपुर। तो ये नागपुर का ये जो फेमस हुआ बीच देखते हुए दिखाते हुए फेमस हुआ बीच दिखाते हुए सामने प्लेटफॉर्म चलिए हम दिखाते चले। अभी कोई तेज़ी नहीं है, आराम से थोड़ी कोई तेज़ी नहीं और चले। यहाँ हम हार्दिक स्वागत करते हैं। मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस नागपुर दुरांतो स्पेशल ट्रेन has arrived on platform number 8. This is Nagpur station. We welcome the passengers arriving by this train. कृपया लक्ष द्या 0226 हावड़ा मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज सब रखी नहीं चल ठीक है। नागपूर स्टेशन या गाडीचं आगमन झालेल्या प्रवाशांचं आम्ही इथे स्वागत करतो। ध्यान दीजिए जैसे जैसे आपने देख रहे हैं मैं स्टेशन पर उतर गया हूँ और मैं चल रहा हूँ अपने फुटओवर ब्रिज के सीधा जो है सामने। गुड मॉर्निंग और वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह के 7:40 हो रहे हैं। अभी मैं पहुंच गया हूं अपने, मेरे को जहाँ पहुँचना था नागपुर स्टेशन। वहाँ पहुँच कर देखेंगे व्यू पहुँच गया। मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस नागपुर दुरांतो स्पेशल ट्रेन प्लेटफॉर्म 8 ये बाहर निकलने का समय आ गया है, बाहर निकलना होगा। बाहर निकल गेट से